यदि आप भी बड़े यूट्यूबर की तरह अपनी वीडियो को प्रोफेशनल लुक देना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो को सभी लोग देखें तो आपको क्या करना होगा। जाहिर सी बात है कि आपको वीडियो को बढ़िया से एडिट करना होगा, लेकिन आपके पास वीडियो एडिट करने के लिए एनिमेशन, साउंड इफ़ेक्ट, प्रोफेशनल इमेज, मेम्स भी तो होने चाहिए। ये सब कहाँ से ले? मैं आपको ये सभी चीज़ें लेना सिखाऊंगा। वीडियो को अंत तक देखें। तो यह सब आपको मिलेंगे पिंटरेस्ट पे। तो आपको पिंटरेस्ट ओपन कर लेना है। यहाँ पर जो आपको चाहिए वह आप सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं।